मुन्ना जब साइकिल से बाजार जा रहा था तभी उसे कार वाले ने टक्कर मार दी। माँ जल्दी से मुन्ना को उठाती है और घर ले जाती है। मुन्ना नई साइकिल के लिए जिद करने लगता है, इसीलिए माँ उसे ऑनलाइन नई साइकिल ऑर्डर कर देती है। साइकिल जब घर आती है मुन्ना उसे देखकर खुशी से झूम उठता है। माँ उसे अंडा और दूध लाने के लिए बाजार भेजती है। मुन्ना खुशी खुशी अपनी नई साइकिल लेकर तेज रफ्तार में बाजार निकल जाता है। रास्ते में मुन्ना अपनी साइकिल बहुत तेज चला रहा था। जैसे ही वह दुकान पहुंचता है अंदर जाकर दूध और अंडा खरीदता है, फिर साइकिल पर बैठकर मजे से घर की ओर चल देता है। अचानक सामने से एक तेज रफ्तार ट्रक आ जाती है। ट्रक का ड्राइवर शराब के नशे में होता है। मुन्ना ट्रक से बचने की कोशिश करता है लेकिन ट्रक वाले ने उसे टक्कर मार दी। बेचारा मुन्ना सड़क पर गिर जाता है और उसे बहुत चोट लगती है। दोस्तों, माँ लक्ष्मी के लिए एक लाइक, सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट में अपना प्यारा नाम बताएं।